नमस्कार, भारत के पहले डिजिटल मोबाइल न्यूज चैनल मेट्रो टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं आज की हेडलाइन से। वॉशिंगटन में बोले पीएम मोदी, दुनिया को ग्रोथ के नए इंजन की जरूरत, 2 साल में बदली भारत की तस्वीर। पीएम मोदी के ड्रीम प्रोजेक्ट बुलेट ट्रेन को महाराष्ट्र में बड़ा झटका, फडणवीस सरकार ने प्रोजेक्ट पर लगाई रोक। अहमदाबाद से मुंबई के बीच बुलेट ट्रेन चलाने की थी योजना। मथुरा के जवाहर बाग में मिला अमेरिका में बना रॉकेट लॉन्चर, पुलिस ने दर्ज किया केस। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल के घर के बाहर पार्षदों ने किया प्रदर्शन, सीएम केजरीवाल के लिए भेजी चूड़ियां। और इलेक्शन कमीशन ने कहा, देश भर में एक साथ हो लोकसभा और विधानसभा चुनाव। आयोग ने कानून मंत्रालय को भी लिखा पत्र। अब फटाफट नजर डालते हैं कुछ और बड़ी खबरों पर। पीएम मोदी ने वॉशिंगटन में आज भारत अमेरिका बिजनेस काउंसिल को संबोधित किया। अपने संबोधन में पीएम ने भारत में अधिक से अधिक निवेश करने पर जोर दिया और कहा कि भारत का महत्व बाजार से अधिक है, यहाँ प्रतिभाओं का अपार भंडार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वॉशिंगटन में भारत अमेरिका बिजनेस काउंसिल की बैठक में नवाचार और उद्यमिता से जुड़े लोगों को सम्मान प्रदान किए। पीएम मोदी ने कई सीईओ को सम्मानित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राष्ट्रपति बराक ओबामा की 7वीं मुलाकात में रक्षा, व्यापार और परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग के क्षेत्र में सहयोग को और बढ़ाने पर महत्वपूर्ण सहमति बनी है। अमेरिका ने परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह में शामिल होने के भारत के दावे का पुरजोर समर्थन किया है। पीएम मोदी ने एमटीसीआर और एनएसजी में समर्थन के लिए राष्ट्रपति बराक ओबामा को धन्यवाद दिया। भारत अमेरिका ने परमाणु समझौते को पूरा करने की तरफ महत्वपूर्ण कदम बढ़ाते हुए अमेरिका से 6 परमाणु रिएक्टर्स खरीद प्रक्रिया को बढ़ाया अंतिम चरण में। अमेरिका ने भारत को अपना प्रमुख रक्षा सहयोगी माना। अमेरिका से उन्नत रक्षा तकनीक भारत को मिलने का रास्ता हुआ साफ। अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा ने पाकिस्तान को कड़ा संदेश देते हुए कहा कि पाकिस्तान पठानकोट आतंकी हमले में दोषियों को सजा दे। पीएम मोदी के साथ बैठक के बाद साझा बयान में अमेरिका ने पाकिस्तान की सरजमी से मिल रही आतंकी चुनौती के खिलाफ लड़ने के लिए भारत का साथ देने की प्रतिबद्धता जताई। पीएम मोदी और राष्ट्रपति ओबामा के बीच हुई मुलाकात के बाद विदेश सचिव एस जयशंकर ने कहा कि दोनों नेताओं के बीच जलवायु समझौते और स्वच्छ ऊर्जा के मुद्दे पर चर्चा हुई। पीएम मोदी ने अमेरिका के कारोबारियों और बड़ी कंपनियों के सीईओ के साथ गोलमेज बैठक की। बैठक में कंपनियों के आला अधिकारियों ने प्रधानमंत्री के साथ व्यापार से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। इस बैठक में अमेज़न के जेफ बेजोस, पेप्सी की इंद्रा नूई, मास्टरकार्ड के अजय बंगा, सन फार्मा के दिलीप सांघवी, बोइंग के मार्क एलन सहित कई कंपनियों के सीईओ शामिल हुए। अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलरी क्लिंटन ने जरूरी डेलीगेट की संख्या जुटा लेने के बाद डेमोक्रेटिक पार्टी से राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी अपने नाम कर ली है। इसके साथ अब तय हो गया है कि अमेरिका में इस साल 8 नवंबर को होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में रिपब्लिकन पार्टी के डोनाल्ड ट्रंप का मुकाबला डेमोक्रेटिक पार्टी की हिलरी क्लिंटन से ही होगा। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने बेहतर मॉनसून की भविष्यवाणी के चलते जीडीपी के और अधिक बढ़ने की उम्मीद जताई है। उन्होंने कहा कि विदेशी निवेशकों के भारत में कारोबार करने को आसान बनाने के लिए लगातार काम कर रही है सरकार। विकास पर्व के मौके पर सूचना प्रसारण राज्य मंत्री राज्यवर्धन राठौड़ ने कहा कि अगर देश को मजबूत बनाना है तो हर परिवार को मजबूत बनाना होगा और इसे साकार करने के लिए पहली बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौशल विकास योजना की शुरुआत की है। महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा आयोजित पहली अखिल भारतीय महिला पत्रकार कार्यशाला में देश भर की कई महिला पत्रकारों ने एक साथ शिरकत की। सम्मेलन में महिला पत्रकारों के समक्ष महिला और बच्चों से संबंधित कई मुद्दों पर व्यापक रूप से विचार विमर्श किया गया। त्रिपुरा में कांग्रेस पार्टी को बड़ा झटका लगा है। कांग्रेस के 6 विधायकों ने कल पार्टी छोड़कर तृणमूल कांग्रेस में शामिल होने का ऐलान किया। इसके साथ ही टीएमसी त्रिपुरा में दूसरी सबसे बड़ी पार्टी बन गई है। 2 दिनों के भीतर मानसून केरल पहुंच जाएगा। राज्य में शुरू हुई मानसून से पहले बारिश। तमिलनाडु में भी कई जगहों पर पानी बरसा, लेकिन पूरे उत्तर भारत में अभी गर्मी से राहत नहीं।
शाह ने कहा कि राहुल बाबा हमारी 2 साल की उपलब्धियों पर सवाल खड़े कर रहे हैं। हमने देश को बोलने वाला पीएम दिया है। इससे पहले 10 साल तक सिवाय सोनिया राहुल के किसी ने पीएम की आवाज नहीं सुनी। शाह ने कहा कि यूपीए सरकार में न्याय के साथ भ्रष्टाचार हुआ। अंतरिक्ष, आसमान से लेकर समुद्र खानों तक यूपीए सरकार ने हर जगह भ्रष्टाचार किया। उन्होंने कहा कि अखिलेश बाबू बताएं कि उन्होंने बीते 5 साल में क्या किया है। उन्होंने जो युवाओं को लैपटॉप देने का वादा किया था उसका क्या हुआ? क्या उत्तर प्रदेश में लोगों को 24 घंटे बिजली मिल पा रही है? उन्होंने जेटली को चुनौती देते हुए कहा कि वो उनके बेटे के खिलाफ लगे आरोपों को साबित करके दिखाएं। ईडी ने कथित विदेशी मुद्रा उल्लंघनों और बिना टैक्स चुकाए विदेशी संपत्तियां रखने के मामले में अमरिंदर के बेटे रविंद्र के खिलाफ चल रही जांच के सिलसिले में उसे समन भेजा है। अमरिंदर ने कहा, क्योंकि जेटली की एजेंसियां किसी पर बेबुनियाद आरोप लगाती है, केवल इसलिए कोई व्यक्ति दोषी नहीं हो जाता। मैं उन्हें चुनौती देता हूं कि मेरे बेटे के खिलाफ लगे सभी आरोपों को अदालत में साबित करके दिखाएं। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए कहा था कि संपत्ति अर्जित करना गलत नहीं है। अगर आप सही तरीके से प्रॉपर्टी बनाते तो उसमें कुछ भी गलत नहीं है। दरअसल आय से अधिक संपत्ति के मामले में स्पेशल कोर्ट ने जया और 3 अन्य को 4 साल की सजा और 100 करोड़ का जुर्माना लगाया था। इसी की वजह से उन्हें सितंबर 2014 में मुख्यमंत्री की कुर्सी गंवानी पड़ी थी। लेकिन पिछले साल मई में कर्नाटक हाईकोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया था। हाईकोर्ट के फैसले पर कर्नाटक सरकार और डीएमके ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका देकर कहा गया था कि हाईकोर्ट ने आय से अधिक संपत्ति का गलत आंकलन किया है। एक टीवी इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि अदालत केवल अपनी संवैधानिक जिम्मेदारी अदा करती है। अगर सरकार अपना काम करेगी तो इसकी जरूरत नहीं होगी। कार्यपालिका और न्यायपालिका में रस्साकशी के बीच सीजेआई ने कहा कि अगर सरकारी एजेंसियों की ओर से अनदेखी और नाकामी रहती है तो न्यायपालिका निश्चित रूप से अपनी भूमिका अदा करेगी। नीति की समीक्षा में नीतिगत दरों पर यथास्थिति बनाए रखने का ऐलान किया गया। रिजर्व बैंक ने ब्याज दरों में भी यथास्थिति बरकरार रखी है। विशेषज्ञों ने पहले ही अनुमान लगाया था कि रिजर्व बैंक कटौती की दिशा में कोई अगला कदम बढ़ाने से पहले मॉनसून की प्रगति की भी ठान लेना चाहेगा। मॉनसूनी बारिश की शुरुआत में इस साल देर हो रही है, लेकिन मौसम विभाग और निजी एजेंसियों ने बारिश सामान्य या उससे ऊपर रहने का अनुमान लगाया है। गृह मंत्रालय ने 24 मई को एक चिट्ठी लिखकर दिल्ली सरकार से सभी डिप्यूटेड अफसरों की जानकारी मांगी है। गृह मंत्रालय की इस चिट्ठी की वजह से केंद्र सरकार और दिल्ली सरकार के बीच एक बार फिर से टकराव की स्थिति पैदा हो गई है। पूरा मामला दिल्ली के उपराज्यपाल नजीब जंग की पीएमओ को लिखी एक चिट्ठी से शुरू हुआ है। जंग ने फरवरी 2016 में प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखकर शिकायत की थी कि एक इंडियन रेलवे सर्विस ऑफ इंजीनियर्स के एक अफसर को दिल्ली सरकार ने डिप्यूट किया है। दिल्ली के गृह मंत्री सत्येंद्र जैन ने एलजी के इन आरोपों को निराधार बताया है। उन्होंने कहा कि ये दिल्ली सरकार के कामकाज में दखल अंदाजी की कोशिश है। इतना ही नहीं, आप नेता संजय सिंह ने एलजी नजीब जंग पर पीएमओ के जासूस होने का भी आरोप लगाया। जो कमजोर होता है वही ऐसे बचकाना बयान देता है। केंद्रीय मंत्री ने ये बातें यूपी के चंदोशी में पत्रकारों से बातचीत में कही। इस दौरान अखिलेश सरकार पर भी उन्होंने निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कई आतंकियों के कनेक्शन यूपी से जुड़ते रहे हैं। ऐसा उत्तर प्रदेश की कमजोर कानून व्यवस्था के कारण है। प्रदेश सरकार को इस ओर सोचना चाहिए और कानून व्यवस्था पर फोकस करना चाहिए। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ने मथुरा कांड को लेकर भी सपा सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, सरकार कुछ लोगों को बचाना चाहती है, इसलिए सीबीआई जांच कराने की सिफारिश नहीं कर रही। उन्होंने कहा कि सीबीआई ही इस कांड का खुलासा कर सकती है। सिडनी में आज से ऑस्ट्रेलियन बैडमिंटन ओपन प्रतियोगिता शुरू हो गई है। साइना नेहवाल का इरादा सत्र का पहला खिताब जीतकर रियो ओलंपिक के लिए अपनी तैयारियों को पुख्ता करने पर होगी। खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की पल पल की खबरें हम आप तक पहुंचाएंगे एक नए अंदाज में आपके मोबाइल फोन के माध्यम से। तो आप जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। तब तक के लिए नमस्कार।